हाउ टू चेंज साउंड इफेक्ट इन पोको X3 Pro। स्वागत है दोस्तों आप सभी को एलेक्स टेक यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों अगर आप यहाँ पे पोको X3 Pro डिवाइस यूज़ करते हो और इस डिवाइस पर आप दोस्तों यहाँ पे साउंड इफेक्ट को चेंज करना चाहते हो तो आप कैसे चेंज करोगे मैं इसके बारे में इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों वीडियो पे शुरू से अंत तक बने रहिए, स्किप मत कीजिए। चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर दीजिए। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले डायल पैड पे आ जानी है। उसके बाद 3 डॉट पर टैप करके सेटिंग्स पे आनी है। यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है और आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। उसको टैप करके सीधा साउंड इफेक्ट के ऑप्शन पे आ जाना है। यहाँ पे देखिए प्रेसेट का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। उसको सिंपल सा टैप करना है। तो यहाँ पे आप ये देखिए म्यूज़िक, वीडियो, वॉइस, तो यहाँ पे आप कोई भी सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार आप यहाँ पे प्रेस साउंड इफेक्ट को चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो पसंद आई होगी। आई तो चैनल को सपोर्ट करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। टेक केयर, बाय, थैंक यू फॉर वॉचिंग।